चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकॉन को क्लिक करके चेक करिए नोटिफिकेशन आपका ऑन हुआ है कि नहीं नेक्स्ट वीडियो की जानकारी के लिए। आज फिर आपके सामने मैं एक वीडियो लेके हाजिर हूँ। आज मैं फ़िल्टर रिप्लेस कर रहा हूँ, फ्री फ़िल्टर, बैक फ़िल्टर। तो उसका इंडिकेशन आपको कैसा पता चलेगा कि फ़िल्टर ख़राब हो गया है? तो उसमें प्रेशर गेज होता है, वो प्रेशर गेज के ज़रिए आपको पता चल जाएगा कि फ़िल्टर चोकअप हो चुका है। ठीक है, 200 तक होना चाहिए। 200 अबव 500 चला जाता है समथिंग, प्रेशर गेज में दिखाता है, तो समझना है आपको फ़िल्टर आपका चोकअप हो चुका है। ठीक है, चलिए अभी आप फ़िल्टर रिप्लेस करते हैं। ये मेरे पास में यहाँ पे पूरा फ़िल्टर रखा हुआ है। अभी ये फ़िल्टर मैं रिप्लेस करना जा रहा हूँ। ओके, आज फिर एक नया फ़िल्टर रिप्लेस करने जा रहा हूँ मैं। अभी दिखाता हूँ आपको प्रेशर गेज। ठीक है, देख सकते हैं अभी ये फ़िल्टर ऑलमोस्ट 100% फुल चोकअप हो गया है। अभी हम रिप्लेस करने के बाद में ये 100-150 तक आना चाहिए। ठीक है, और देख सकते हैं फ़िल्टर कंडीशन कैसी है अभी। ठीक है, अभी चेंज करने के बाद में आपको मैं दिखाता हूँ प्रेशर गेज कहाँ पे आता है। ओके, अभी रनिंग इशू है, 500 क्रॉस हो गया है। देख सकते हैं अभी फ़िल्टर पूरा चोकअप हो गया है। अभी हम इशू को ऑन कर देंगे। ठीक है, अभी ऑन हो चुका है। ओके, अभी हम देखेंगे प्रेशर, एयर प्रेशर कितना दिखा रहा है इसका। ठीक है, 200 दिखा रहा है। अभी इसका ऑल डैम्पर ओपन हो गए ऑलमोस्ट। देखो ये रिटर्न डेयर है, डैम्पर है, और ये फ्रेश एयर है। ठीक है, ये रिटर्न है और ये इसका फ्रेश एयर है, ये बाहर से जो आ रहा है। देख पा रहे होगे आप लोग, स्लोली स्लोली ओपन हो रहा है। मोटर्स वाले उसका, इसलिए ये रिटर्न डैम्पर का मोटर्स वाला ओपन हो रहा है अभी। सेम ऐसी प्रेशर में भी है, ये भी आप देख सकते हैं एकदम स्लोली ओपन हो रहा है। ये 500 क्रॉस हुआ था, देखिए अभी ये इसका इनसाइड मोटर है, और मोटर रनिंग में। इसमें बेल्ट घूम रहा है, सही तरीके से तो नहीं दिख पाएगा, ऑलमोस्ट लाइटली दिख सकता है। ये मोटर के साइड भी क्लीन करना है एचयू का फ़िल्टर रिप्लेस करने के टाइम पे। ओके, ठीक है, ओके भाई।